संसद परिसर में एनसीपी और समाजवादी पार्टी के सांसदों ने जोरदार विरोध प्रदर्शन किया। मुद्दा था दूध की कीमतों में बढ़ोतरी और किसानों को उचित मूल्य न मिलना। सांसदों ने आरोप लगाया कि सरकार मूल्य निर्धारण में पारदर्शिता नहीं बरत रही है, जिससे दूध उत्पादकों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। प्रदर्शनकारियों ने मांग की कि किसानों को उनके दूध का उचित दाम सुनिश्चित किया जाए और उत्पादन लागत के अनुसार मूल्य तय करने की व्यवस्था हो। सांसदों ने कहा कि यदि सरकार ने इस मुद्दे को गंभीरता से नहीं लिया तो यह आंदोलन और व्यापक रूप ले सकता है।